वो चीज़ें जो नमाज़ को तोड़ देती हैं जिनसे नमाज टूट जाती हैं यानी मुफदात नमाज़ नमाज को तोड़ने वाली चीज़ें ये दो तरह की हैं एक हैं अखबार बोलना और एक हैं अफाद यानी कोई काम करना तो अकवाल में अगर आदमी ने ज़बान से नमाज की हालत में कोई ऐसा कलाम किया जो नमाज से हट के है यानी कोई भी बात की कम अज़ कम दो हरफों पर मुश्तमिल हो या एक हरफ हो लेकिन माना वाला हो जैसे अरबी में एक लफ्ज़ है ऑफ होता है ना दो नुकते वाला इसके माना इसके माना होते हैं हिफाजत कर इसके मान हैं हिफाजत कर बाहिर तो ये एक ही हरफ है लेकिन ये बान है तो अगर किसी ने इस लफ्ज़ को अदा किया मदद तलब करने के लिए तो उसकी नमाज टूट जाएगी कोई भी कलाम नमाज में करना जानबूझकर या भूले से देखें आदमी अपनी अकल से चलेगा तो धोखा खा जाएगा मसलन कोई आदमी ये सोच ले कभी रोज़ा तो भूल कर खाने पीने से नहीं टूटता जब रोज़ा भूल कर खाने पीने से नहीं टूटता तो फिर नमाज भी नहीं टूटती लिहाजा नमाज में मैंने भूले से अगर बात कर ली तो क्या हर्ज है दोनों में फ़र्क है रोज़ा जो है उसकी कोई ऐसी हायत नहीं है कि जिससे आदमी को याद रहे कि मेरा रोजा है रोजे की अपनी कोई ऐसी हायत नहीं है जिससे आदमी को याद रहे कि मेरा रोजा है कोई पता नहीं मेरा रोजा है नमाज तो एक मुस्तकिल हायत का नाम है आप हाथ बांध के खड़े हैं नमाज में हैं, ये चीज आपको याद दिला रही है कि भी आप नमा तो लिहाजा नमाज को रोजे पर कयास नहीं कर सकते नमाज में भूल कर कलाम भी अगर हो गया थोड़ा ही क्यों ना हो तो उससे नमाज टूट जाएगी जान कर करेंगे तो भी नमाज टूट जाएगी नमाज की हालत में किसी को किसी बाहर आदमी ने छींक ली उसने कहा अल्हम्दुलिल्लाह ये नमाज पढ़ते हुए उसका जवाब दे रहा है यरहमुकल्ला तो इससे इसकी नमाज टूट गई नमाज की हालत में सलाम किया असलमकुम तो नमाज़ टूट गई या नमाज की हालत में किसी ने सलाम किया मसलन कोई कमरे में दाखिल हुआ उसको नहीं पता कि भी हम नमाज़ पढ़ रहे हैं उसने कमरे में दाखिल होकर अनजाने में सलाम कर दिया हम नमाज पढ़ रहे थे हमने उसको जवाब दे दिया अस्सलाम तो नमाज टूट गई अगर इशारे से किसी ने सलाम किया और हमने नमाज में इशारे से जवाब दे दिया यानी सर हिला दिया तो इससे नमाज तो नहीं टूटेगी लेकिन मकरू है कराहत है ऐसा करना इसी तरह नमाज की हालत में हमने सामने दीवार पारी या कहीं कोई आयत लिखी हुई पढ़ दी कोई सूरत लिखी हुई पढ़ ली कोई उर्दू की इबारत लिखी हुई वो पढ़ ली तो उससे हमारी नमाज टूट जाएगी अगर पढ़ी नहीं पढ़ी नहीं बस देख लिया और समझ गए कि ये फला आयत है ये किसी आयत का तर्जमा देख लिया समझ गए पढ़ा नहीं हमने तो फिर नमाज नहीं टूटी नमाज की हालत में इमाम भूल गया कोई आदमी बाहर से जा रहा था हम तिलावत कर रहे थे हम भूल गए तो उसने लुकमा दे दिया वो हमारे पीछे नमाज नहीं पढ़ रहा वैसे ही गुजर रहा था या वैसे खड़ा हुआ था हम भूल गए उसने लुकमा दे दिया हमने उसका लुकमा ले लिया तो हमारी नमाज टूट गई लुकमा मुक्तदी ने दिया पीछे से लेकिन ऐसे शख्स से सुनकर दिया जो नमाज नहीं पढ़ रहा था यानी कोई आदमी बाहर नमाज नहीं पढ़ रहा था उसने लुकमा दिया मुक्तदी ने उससे के इमाम को लुकमा दे दिया अब मुक्तदी की नमाज भी टूट गई और इमाम की नमाज भी टूट गई इसी तरह किसी नमाज पढ़ने वाले ने बाहर कोई नमाज पढ़ रहा था वो भूल गया तो उसको बतला दिया उसको लुकमा दे दिया तो इससे भी नमाज टूट गई किसी ने आकर के खबर दी बताया कि अरे भाई फ़लाँ आदमी का इंतकाल हो गया इसने कहा इन्ना लाना जो उसको जवाब देने के लिए तो इसकी नमाज टूट गई ऐसी और भी कई सारी चीज़ें हैं इंशाअल्लाह। बाकी कल अल्लाह ताला समझने के अमल करने के तोहे का दाफरमाए अलहदिल्लाबीआलम वाला बतमुतम वसलासलाम असलीम्ल आला मुहमदिन वबारक वसल वाली रहीम ऐ अल्लाह हमारी इस नमाज़ को ज़िंदगी भर की पहली तमाम नमाजों को दीगर तमाम आमाल सुलह को अपनी बारगाह में आला दर्जे में कबूल फरमा कमी कोताही को मुआफ़ फरमा एल्ला हमारे हर हर आमल में अखलास पैदा फरमा अपनी रजा नसीक फरमा बहकने भटकने गुमराह होने से हमारी हिफाजत फरमा अल्लाह हम सब को अपने नेक और महबूब बंदों में शामिल फरमा खात्मा ईमान पर फरमा, फर्मा अल्लाह इस्मा मुबारक के एक एक लम्हे की कदरदानी के तहफे का फरमा अल्लाह माह मुबारक के एक एक लम्हे को इबादत में लगाने की तोफ़ी फरमा। ऐ अल्लाह हम सब को आखिरी मुबारक का आश्रा शुरू होने वाला है इसकी क़दरदानी की तोफ़ी फरमा। लैलतुल कदर की शहादतें बरकतें रहमतें हम सब को नसीब फरमा माह मुबारक में आपकी तरफ़ से बेशुमार इंसानों की मफ़रत के फ़ैसले होते हैं ए अल्लाह उनमें हम सब को शामिल फ़रमा हमारे वालदेन हमारे असाज़ा, हमारे मशाइ घरों में हमारी मस्तूरात सब की मफ़रत फरमा एल्ला हम सब के लिए बार बार हरमैन शरीफन की मकबूल हाजरी मुकद्दर फरमा या लाख हम सब की तमाम दुआओं को कबूल फरमा सुबह नब्बिकब्बिल्ज़ाति अम् यसीफुन वसलासली والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين